तो आज हम लोगों ने फिर से वही ब्लू कार ली है जो हम लोगों ने पिछले वीडियो पर ली थी। तो चलिए दोस्तों, आज हम जाएंगे। हमने उस दिन कल आपको पोर्ट की सही सैर नहीं कराई थी, तो आज हम वही वाली सैर आपको पूरी करवा देंगे। तो चलिए, पोर्ट कहाँ है भाई? ये रहा सी पोर्ट। हम लोग जा रहे हैं दोस्तों। ये देखिए हमारी कितनी स्पीड कार है ये। रुको रुको रुको, अरे यार ये लोग बीच में इतने बड़े बड़े खंबे लगा देते हैं ना। तो चलिए ना, अरे जा रहा है यार, ये वाली गाड़ी कुछ ज़्यादा स्पीड है। वाह दोस्तों, तो देखिए लोग वहाँ से पीछे से निकले हैं। तो चलिए, दोस्तों, वो क्या स्पीड है। गाड़ी वाड़ी को तोड़ दिया भाई तुमने। ये असल में मेरी नई कार की कलेक्शन में जा रही है, पर कार की पहली कलेक्शन में मैंने जो लैम्बोर्गिनी खरीदी थी दोस्तों, रेड कलर की। अगले वीडियो में मैं आपको उसका मॉडिफिकेशन दिखाऊंगा। इसको इसी कलर में ब्लू में लेकर आऊँगा। वो सिर्फ दोस्तों लैम्बोर्गिनी जो कि मुझे गिफ्ट में मिली थी। वो पास। तो दोस्तों, ये क्या हो रहा है हमारे साथ? गाड़ी क्या हो रहा है दोस्तों? लगता है जो ड्राइवर है वो सही से सो रहे हैं यार। गाड़ी को ये देखो दोस्तों, आगे का पूरा शोर ही करें। चलना मैं सीढ़ी में अपने दोस्तों की तरह चल अगर मैं यहाँ से रखो जाऊँगा। तो चलिए, गाड़ी एकदम इंटरेस्टिंग है। उन्हें घर बेच दिया, ये क्या बोल रहा है यार। तो दोस्तों चलिए एयरपोर्ट। ये शहर बिल्कुल अजीब है दोस्तों। आपका ही सबसे पहली वीडियो में से सेकंड या थर्ड वीडियो है। इधर आदमी लोग अपना पैसा फेंक कर भाग सकते 200 रुपये, और वो मैं उठाकर रख लेता हूँ। लगता है ये लोग मेरे लिए छोड़ देते हैं भाई, इसको तो कमाया नहीं। तो दोस्तों, जैसे हमने पिछले वीडियो पर चढ़ाया था तो दोस्तों हम लोगों ने जिस तरह से पिछली वीडियो में इस गाड़ी को चढ़ाया था जल्दी से करते थे, मैंने उसको आपको कहा था ना कि ये लोग अपने पैसे देते हैं। पीछे की तरफ से ऊपर वाली कोई बात नहीं है।
पर हाँ लास्ट फ्लोर में पहुँचने से पहले ही गड्डी अरे यार इतना दोपहर हो गई है गाड़ी को चला रखा है। रुक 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 गाड़ी कितने को आएंगे। चुप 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 रुक रुक रुक। Ready to jump. 1, 2, 3. भाई चलता है आज घर चलते हैं। बहुत अब रात होने में कुछ देर है। चलते हैं। ज़्यादा इसमें चेहरे कैसे मुझे लगता है कोई जोड़ा ऐसे इंसान है। अब देखो हाँ देखो करते तो गाड़ी रिपेयर करें तो चलिए देखते हैं। भाई आज तो मैं बोलूँगा तेरे मम्मी को आप लोगों ने बेटे को पैसा कुछ 2 लाख रुपये देकर और उसने अपनी तरफ से कुछ पैसे निकाल दिए। आंटी अंकल अच्छे गाड़ी को ठोके देता मैं तो मर ही जाता। नहीं भाई भाई ले भाई ले भाई ले भाई ले भाई मत बोलो भाई मत बोलो ना जबरदस्ती के बोल रहे हो तुम लोग। मैं मजाक कर रहा था भाई। आज तुम चले मैं आज तुम मेरे घर पर नहीं रहोगे। क्या हुआ तेरी जुबान को इतना रखी है इतना। भाई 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 तो चलो तो बहुत रात हो चुकी है। आज भी सो जाओ हम भी सो जाते हैं। तो ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू। तो भाई भाई बाय बाय सो जाओ।